रोता वही है जिसने महसूस किया हो सच्चे रिश्ते को, वरना मतलब का रिश्ता रखने वालों की आंखों में ना शर्म होती है ना ही पानी। छोड़ दिया सफाई देना, मिन्नते करना और मनाना, जिसको मिलना है मिले, बात करनी है करे, वरना हम अकेले ही अच्छे हैं। बात छोटी है पर विचार निये है, जिस धागे की गांठ खुल सकती है उस पर कैंची मत चलाओ। जज्बातों में बहकर खुद को किसी के अधीन मत कीजिए, खुदा और खुद के अलावा किसी पर यकीन मत कीजिए। कार मकान और दुकान के कर्ज की किस्तें याद रखने वालों, कर्ज तो माँ बाप का भी है, ये बात और है कि वो पेनल्टी नहीं मांगते। हुनर रखो सच और झूठ को परखने का, कानों में जहर घोलना तो जमाने का काम है। मुस्कुरा कर दर्द को सहना क्या सीख लिया, सबने सोच लिया हमें तकलीफ ही नहीं होती। तमाशा तो सच का ही बनता है हमेशा, झूठ की तो हर बार तारीफ होती है। इंसान की ख्वाहिश कभी खत्म ही नहीं होती, जन्नत की चाहत रखता है मौत के बाद भी। कुछ लोगों में ये काबिलियत होती है, आप कितनी भी अच्छी बात कहें वो उसमें बुराई खोज ही लेते हैं। तारीफ की चाहत तो नाकाम लोगों की फितरत है, काबिल लोगों के तो दुश्मन भी कायल होते हैं। मिलावट का दौर है दोस्त, हाँ में हाँ मिला दिया करो, सुना है इससे रिश्तों की उम्र लंबी हो जाती है। उम्र और ओहदे में कौन कितना बड़ा है फर्क नहीं पड़ता, सजदे और लहजे में कौन कितना झुकता है बहुत फर्क पड़ता है। शब्दों की ताकत को कम मत आकिए, छोटा सा हाँ और छोटा सा ना पूरी जिंदगी बदल देता है। रिश्तों की कद्र वक्त रहते करनी चाहिए, वरना बाद में सूखे पेड़ को पानी देकर हरियाली की उम्मीद करना बेकार है। जिंदगी बड़ी अजीब सी हो गई है दोस्त, खुश दिखना खुश होने से ज़्यादा जरूरी हो गया है। खामोशी का मतलब लिहाज भी होता है, पर कुछ लोग इसे कमजोरी समझ लेते हैं। आपको गलतियाँ उतना कमज़ोर नहीं करती जितना गलत फहमियाँ कमज़ोर कर देती है। दुनिया में सबसे ज़्यादा सच शराब खानों में शराब पीकर बोला जाता है, और सबसे ज़्यादा झूठ अदालतों में पवित्र ग्रंथ पर हाथ रखकर बोला जाता है। स्पष्ट बोलने वाला व्यक्ति एक इंजेक्शन की तरह होता है, इससे थोड़ी देर के लिए दर्द होता है लेकिन फायदा जीवन भर रहता है। कुछ लोग आपसे इसलिए भी नफरत करने लग जाते हैं क्योंकि आपकी सही बात उन्हें कड़वी लग जाती है। जिन रिश्तों में आपकी मौजूदगी का कोई मतलब ना हो, वहाँ से मुस्कुरा कर चले जाना ही बेहतर होता है। न बादशाह चलता है न इक्का चलता है, ये खेल है कर्मों का, यहाँ कर्मों का सिक्का चलता है। प्रशंसा में छुपा हुआ झूठ और आलोचना में छुपा हुआ सच, जिसने जान लिया समझो उसने अच्छे और बुरे को पहचान लिया। अगर कोई आपसे उम्मीद करता है तो ये उसकी मजबूरी नहीं बल्कि आपके साथ लगाव और विश्वास है। इंसान के व्यवहार भी कुछ हाथी के दांत जैसे हो गए हैं, खाने के और दिखाने के और। छोड़ना चाहो तो कमियां बहुत है मुझ में, पर साथ निभाना चाहो तो खूबियां भी कम नहीं है। अपनों से मिला तजुर्बा बस इतना सबक सिखाता है, उतना ही मिलो किसी से जितना कोई मिलना चाहता हो। जेब में वजन हो तो बातों में वजन आ ही जाता है, और फिर लोग बकवास भी बड़े गौर से सुनते हैं। कमाई की परिभाषा सिर्फ आपके धनवान होने से तय नहीं होती, तजुर्बा रिश्ते प्रेम सम्मान और सबक, ये सब भी कमाई के ही रूप हैं। दो हाथ से हम 50 लोगों को नहीं मार सकते हैं, पर दो हाथ जोड़कर हम करोड़ों लोगों का दिल जीत सकते हैं। जीवन में धोखा खाना भी बहुत जरूरी है, क्योंकि चलना तो माँ बाप सिखा देते हैं पर संभलना खुद सीखना पड़ता है। लोगों की तीखी बातों से घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि खेल में दर्शक ही शोर मचाते हैं खिलाड़ी नहीं। टूटी चीजें हमेशा परेशान करती है, जैसे दिल नींद भरोसा और सबसे ज़्यादा किसी से उम्मीद।
दुनिया में झूठे लोगों को बड़े हुनर आते हैं, सच्चे लोग तो इल्जाम से ही मर जाते हैं। दिल में चुभ जाती है अक्सर अपनों की ही बातें, वरना गैरों में इतना दम कहाँ कि वो आंखों में आंसू ला दे। रुकावट तो जनाब जिंदा इंसान के हिस्से में ही आती है, वरना जनाजे के लिए तो सब रास्ता छोड़ देते हैं। सिखा न सकी जो उम्र भर तमाम किताबें मुझे, करीब से कुछ चेहरे पढ़े और न जाने कितने सबक सीख लिए। जिंदगी का आनंद तो अपने तरीके से ही लेनी चाहिए, लोगों की खुशी के चक्कर में तो शेर को भी सर्कस में नाचना पड़ता है। गिले शिकवे सिर्फ सांस लेने तक ही चलते हैं, बाद में तो सिर्फ पछतावे रह जाते हैं। दुआओं में याद रखने के दौड़ गए साहब, अब तो लोग चुगलियों में याद रखते हैं। कहीं होकर भी नहीं हूँ और कहीं न होकर भी हूँ, बड़ी कसमकस में हूँ कि कहाँ हूँ और कहाँ नहीं हूँ। संबंधों की गहराई का हुनर पैरों से सीखिए, जड़ों में जख्म लगते ही शाखें सूख जाती है।